अस्सलामुअलैकुम। पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन ने जो रिज़ल्ट अनाउंस किए हैं जूनियर क्लर्क के, पंजाब पुलिस, बोर्ड ऑफ रेवेन्यू डिपार्टमेंट, डीसी ऑफिस साहिवाल, उसके अलावा वेलफेयर डिपार्टमेंट का रिज़ल्ट जो अनाउंस हुआ है 28 अप्रैल को। इनके टाइपिंग टेस्ट, इनके उर्दू टाइपिंग टेस्ट पंजाब पुलिस के, स्पेशली इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट पंजाब पुलिस का, उसके अलावा बोर्ड ऑफ रेवेन्यू का, डीसी ऑफिस साहिवाल का, उसके अलावा वेलफेयर डिपार्टमेंट का, इनका कब एक्सपेक्टेड है टेस्ट, किस तरह टाइपिंग आप सीख सकते हैं, कितनी स्पीड रिक्वायर है, ये तमाम कंडीशन आपके साथ हम आपके इस वीडियो में शेयर करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। जिन लोगों ने क्वालिफाई किया है इन तमाम टेस्ट में, तमाम जो पोस्ट हैं जूनियर क्लर्क की पीपीएससी की, तो इसके हवाले से सबसे पहले हमारा जो व्हाट्सएप ग्रुप है जिसमें हम टाइपिंग पीपीएससी की जूनियर क्लर्क की जो भी रिज़ल्ट आए हैं इन 4 के, उसकी टाइपिंग की जो पैराग्राफ्स हैं, इम्पोर्टेंट अपडेट्स हैं, टेस्ट डेट्स हैं, ये तमाम जो डिस्कशन जो है इम्पोर्टेंट है कि किस सॉफ्टवेयर पर होगा टाइपिंग टेस्ट, किस तरह प्रैक्टिस करनी है, उसका जो स्पेशल हम गाइडेंस देते हैं, तमाम चीज़ें प्रोवाइड करते हैं, आपस में डिस्कशन करते हैं। कैंडिडेट्स, उसमें कैंडिडेट्स ऐड हैं। इन तमाम जो जूनियर क्लर्क की पोस्ट हैं, चाहे बोर्ड ऑफ रेवेन्यू में आपने अप्लाई किया था, चाहे वेलफेयर डिपार्टमेंट में, चाहे पंजाब पुलिस में, चाहे आप उस जो है डीसी ऑफिस साहिवाल में, या किसी और जूनियर क्लर्क का आपने टाइपिंग टेस्ट देना है, इंग्लिश का प्रोफिशिएंसी टेस्ट देना है, उर्दू का टाइपिंग टेस्ट देना है, तो वो उस व्हाट्सएप ग्रुप में शामिल हो सकते हैं। उसका जो लिंक है फ्री ऑफ कॉस्ट हमने बनाया है कैंडिडेट्स के लिए। उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दिया होगा, व्हाट्सएप ग्रुप, और उस लिंक से आप वो व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं स्पेशल पीपीएससी जूनियर क्लर्क का। ये तो बात होगी क्लियर आपकी। अब डिस्कस करते हैं कि इसका जो है जूनियर क्लर्क का जो रिज़ल्ट है इसके हवाले से, कि इसका जो रिज़ल्ट आए हैं ये आपके साथ पहले शेयर करते हैं कि कौन कौन से रिज़ल्ट अनाउंस हुए हैं। पंजाब पुलिस का रिज़ल्ट अनाउंस हुआ है हमारे पास, ये रिज़ल्ट अनाउंस हुआ है पंजाब पुलिस का, ये 13 मई को अनाउंस हुआ था, 12 मई को पंजाब पुलिस का अनाउंस हुआ है। आज रिज़ल्ट अनाउंस हुआ है बोर्ड ऑफ रेवेन्यू का और उसके अलावा डिप्टी कमिश्नर ऑफिस साहिवाल का, और 28 अप्रैल को अनाउंस हुआ था हमारे पास वेलफेयर डिपार्टमेंट का। तो तमाम कैंडिडेट्स को मेरी तरफ से मुबारकबाद, जो लोग शॉर्ट लिस्ट हुए हैं इस तमाम जो इस पोस्ट पे भी शॉर्ट जिस डिपार्टमेंट में शॉर्ट लिस्ट हुई हैं। आपने कमेंट सेक्शन में बता दें कि मैं इस डिपार्टमेंट में शॉर्ट लिस्ट हूँ, ताकि पता चले कि आप किस डिपार्टमेंट में शॉर्ट लिस्ट हुई हैं। सबसे पहले वेलफेयर डिपार्टमेंट के बारे में बात करेंगे, फिर आहिस्ता आहिस्ता पंजाब पुलिस, बोर्ड ऑफ रेवेन्यू और अगले साहिवाल ऑफिस। जो वेलफेयर डिपार्टमेंट का टाइपिंग टेस्ट है इंग्लिश का, उसकी जो स्पीड रिक्वायर है वो 25 वर्ड्स पर मिनट है, और प्रोफिशिएंसी टेस्ट भी है। जिस दिन इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट होगा उसी दिन प्रोफिशिएंसी टेस्ट होगा। 5 मिनट की इंग्लिश टाइपिंग आपकी स्पीड होगी। टाइपिंग मास्टर पे मोस्ट प्रोबेबली होगी, किसी और सॉफ्टवेयर पे हो सकती है, लेकिन ज़्यादा चांसेस है टाइपिंग मास्टर पे होगी। ठीक है, ये आपने 5 मिनट की टाइपिंग स्पीड को, जो लोग टाइपिंग टेस्ट पास कर लेंगे उनका प्रोफिशिएंसी टेस्ट होगा, जो नहीं पास करेंगे उनको प्रोफिशिएंसी टेस्ट नहीं होगा। ये बात क्लियर होगी। ठीक है, इनका टाइपिंग टेस्ट एक्सपेक्टेड जो डेट्स हैं वो ईद से पहले भी हो सकता है, लेकिन ईद के बाद तो फ़ौरन बहुत चांसेस है आपका कि आपका जून के फर्स्ट वीक में आपका वो टाइपिंग टेस्ट है। तो आपने तैयारी अपनी फुल कर लेनी है वेलफेयर डिपार्टमेंट की। ठीक है, मैं आपको बताता हूँ आखिर में कि आपने कौन सा कोर्स, मैंने जो बनाई चीज़ें वो आपके साथ शेयर करता हूँ। फिर आ जाते हैं पंजाब पुलिस के हवाले से। पंजाब पुलिस में सबसे ज़्यादा सीट्स हैं 228, 174 ओपन मेरिट की हैं। 3700 समथिंग कैंडिडेट्स को उन्होंने बुलाया है उर्दू टाइपिंग सेट, एक सीट पे 20 कैंडिडेट्स। ठीक है, इसकी जो उर्दू टाइपिंग स्पीड रिक्वायर है वो 25 वर्ड्स पर मिनट है, और इंग्लिश की भी 25 वर्ड्स पर मिनट है। अब पहले उर्दू का टाइपिंग टेस्ट होगा, जो लोग पास हो जाएंगे फिर उनका इंग्लिश का टाइपिंग टेस्ट बाद में होगा। एक दिन दोनों टेस्ट नहीं होंगे। ठीक है, अलहदा उर्दू टाइपिंग टेस्ट होगा, फिर कुछ दिनों बाद आपका इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट होगा। इकट्ठे भी हो सकते हैं लेकिन बहुत कम चांस है, माइनर चांसेस है। ठीक है, अब जो टेस्ट पास आपके हो गए, आप पर अब वो इंटरव्यू के लिए 1:5 की बुनियाद पर बुलाएंगे, एक सीट पे 5 कैंडिडेट्स को। अब इंग्लिश की स्पीड या उर्दू की स्पीड जिसकी ज़्यादा होगी उसको वो बुलाएंगे इंटरव्यू की। कैंडिडेट्स अगर ज़्यादा टेस्ट पास कर लेते हैं तो जो की स्पीड ज़्यादा होगी उनको ही बुलाएंगे, ये आप याद रखिएगा। तो आपने स्पीड पे फोकस करना है, उर्दू और इंग्लिश पे। सबसे पहले अभी तो आप उर्दू की प्रैक्टिस करेंगे, उर्दू का टेस्ट पास होगा तो आपका इंग्लिश का टेस्ट होगा, वरना जिसका उर्दू का टेस्ट फेल हो जाएगा टाइपिंग, उसको उर्दू इंग्लिश का नहीं देंगे। ठीक है, 25 वर्ड पर मिनट स्पीड रिक्वायर है, 125 लफ्ज़ लिखने हैं आपने 5 मिनट में, सही। ठीक है, आपकी एरर नहीं होनी चाहिए। ये तो होगा पंजाब पुलिस का। ठीक है, उर्दू टाइपिंग टेस्ट पास होगा, फिर इंग्लिश होगा और फिर इंटरव्यू होगा। ठीक है, उसके बाद आ जाते हैं इनका इंटरव्यू भी मैं बता दूँ कब तक एक्सपेक्टेड है। तमाम डेट्स आपको मैं एक्सपेक्टेड बताऊंगा कि कब तक इनका प्रोसेस हो जाएगा। ठीक है, अब बोर्ड ऑफ रेवेन्यू पे आ जाते हैं। बोर्ड ऑफ रेवेन्यू का रिजल्ट आज अनाउंस हुआ है।
इसका इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट है और प्रोफिशिएंसी टेस्ट है। इंग्लिश जो टाइपिंग टेस्ट है इसकी स्पीड रिक्वायर है 25 वर्ड्स पर मिनट और उसी दिन आपका प्रोफिशिएंसी टेस्ट होगा। ठीक है, प्रोफिशिएंसी टेस्ट मैं बताता हूँ किस तरह होता है। प्रोफिशिएंसी टेस्ट आपका इस तरह होता है, जो वेलफेयर डिपार्टमेंट है वो भी और जो दूसरे हैं डीसी ऑफिस साहिवाल वाले भी, आपको MS वर्ड पे एक पैराग्राफ दिया जाएगा, आप लिखिए वो पैराग्राफ, उसको आपको इसको बोल्ड करें, इसको लेफ़्ट इंडेंट करें, राइट इंडेंट करें, पहली लाइन को हेडिंग दें, उसको ये इसकी पिक्चर इंसर्ट करें। तो ये आपके 3-4 क्वेश्चन होते हैं। मैंने एग्जैक्ट प्रोफिशिएंसी टेस्ट का जो 4 वीडियोज़ हैं पास्ट पेपर्स की, MS वर्ड, पावर पॉइंट, एक्सेल, ये तमाम मैंने बना दिए प्लेलिस्ट और एक कैंडिडेट का एक्सपीरियंस भी शेयर कर दिया एग्जैक्ट। ठीक है, प्रोफिशिएंसी टेस्ट का और इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट का किस तरह हुआ है, उसका टेस्ट पास हुआ है, फिर उसका वो आप देख सकते हैं प्लेलिस्ट सेक्शन में। वेलफेयर डिपार्टमेंट वाले भी, बोर्ड ऑफ रेवेन्यू वाले भी और DC ऑफिस साहिवाल वाले भी। ठीक है, पंजाब पुलिस का प्रोफिशिएंसी टेस्ट नहीं होगा, उनका इंग्लिश और उर्दू टाइपिंग टेस्ट एक्सपेक्ट जो इस तरह एडवर्टाइजमेंट में मोस्टली नहीं होगा। ठीक है, ये आपको बोर्ड ऑफ रेवेन्यू का मैंने बता दिया है प्रोफिशिएंसी टेस्ट। अब हमारे DC ऑफिस साहिवाल उसका भी यही है एग्जैक्टली कि पहले होगा इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट, उसी दिन प्रोफिशिएंसी टेस्ट होगा। अब इन तीनों का जो है पंजाब पुलिस, बोर्ड ऑफ रेवेन्यू और DC ऑफिस साहिवाल, बोर्ड ऑफ रेवेन्यू, इनका जो है सेकंड वीक ऑफ जून या फर्स्ट वीक ऑफ जून में एक्सपेक्टेड है। उर्दू टाइपिंग टेस्ट पंजाब पुलिस का एक्सपेक्टेड है और दोनों का जो है इंग्लिश टाइपिंग और प्रोफिशिएंसी टेस्ट, ये तमाम टेस्ट भी PSC एक्सपेक्टेड है कि वो इकट्ठा रहेगा, कैंडिडेट्स को इकट्ठा बुलाएगा, इन तमाम को मुख्तलिफ शिफ्टों में लेगा, वो उनका है कि वो किस तरह रहता है, मुख्तलिफ शिफ्टों में वो आपसे ये टाइपिंग टेस्ट सारे कंडक्ट कर दिए जाएंगे। ठीक है, तो ये है, ये आपकी टाइपिंग टेस्ट 25 वर्ड पर मिनट स्पीड रिक्वायर है। और आपका जब हो जाएगा इंटरव्यू, आपका महीने जो है जून के एंड में आपके इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट क्लियर हो जाएंगे पंजाब पुलिस के, और जून के एंड में रिजल्ट भी आ जाएंगे ये बोर्ड ऑफ रेवेन्यू का, आपका टाइपिंग टेस्ट, प्रोफिशिएंसी टेस्ट का। आपके जो है जुलाई के महीने में इंटरव्यूज़ एक्सपेक्टेड हैं इन तमाम के, पंजाब पुलिस के, बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के, साहिवाल जुलाई के महीने में। फिर अगस्त सितंबर तक आपका जो है सितंबर अगस्त तक आपका जो प्रोसेस है कंप्लीट होना शुरू हो जाएगा। फिर आपको रिकमेंडेशन के जो है फाइनल जो रिजल्ट हो जाएगा, तो सितंबर आपका है, सितंबर तक आपका रिजल्ट जाएगा। ठीक है, इंटरव्यू का। तो ये हैं, और भी कोई क्वेश्चन है तो वो पूछ सकते हैं। जो व्हाट्सएप ग्रुप बनाया है हमने उसको ज्वाइन करें, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में, उसमें हम ग्रुप में डिस्कशन भी करेंगे कि जिसका कोई क्वेश्चन होगा, कोई शेयर करेंगे, कोई प्रॉब्लम होगा तो वो हम पैराग्राफ के हवाले से आपको शेयर करेंगे। हमारा प्रोफिशिएंसी टेस्ट का पूरा कोर्स जो है वो भी मौजूद है प्लेलिस्ट में। उर्दू जिसको बिल्कुल नहीं आती उसका पूरा कोर्स मौजूद है, जो सभी स्टार्ट करके भी पास कर सकता है उर्दू टाइपिंग टेस्ट, उसका कोर्स मौजूद है पूरा प्लेलिस्ट में। इंग्लिश का टाइपिंग कोर्स पूरा मौजूद है प्लेलिस्ट में, तो आप प्लेलिस्ट सेक्शन में जाएँ, वहाँ पे इंग्लिश टाइपिंग कोर्स मिलेगा, उर्दू टाइपिंग कोर्स मिलेगा और प्रोफिशिएंसी टेस्ट की वीडियोज़ मिलेंगी चारों प्लेलिस्ट में। तो आपका ये तमाम जो क्वेश्चन है वो क्लियर हो जाएंगे। ठीक है, तो आपको इस चैनल पे तमाम चीज़ें मिल जाएंगी जो भी आपको ज़रूरत है टाइपिंग टेस्ट के बाद, जूनियर क्लर्क के हवाले से, ये बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के हवाले से, पंजाब पुलिस, ये तमाम जो डिपार्टमेंट है। ठीक है, तो ये आपकी जो है एक्सपेक्टेड डेट्स हैं टाइपिंग टेस्ट, प्रोफिशिएंसी टेस्ट, उर्दू इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट की, और ये आपके रिजल्ट जो है इन डिपार्टमेंट्स की। ठीक है, मज़ीद आपको कोई क्वेश्चन हो वो आप शेयर कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में, और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इसमें आपको अपडेट्स मिलती रहेंगी डेली, जो भी होगी आगे अपडेट्स इसके हवाले से मिलती रहेंगी। तो आपने व्हाट्सएप ग्रुप भी ज्वाइन करा, उस पर भी अपडेट्स मिलेंगी और इस पर मिलती रहेंगी। इसको सब्सक्राइब कर लें, अपने दोस्तों से शेयर करें जो शॉर्ट लिस्ट है इनमें, तो ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। तो ये ओवरऑल अपडेट्स थी जूनियर क्लर्क PPSC के हवाले से, टाइपिंग टेस्ट, प्रोफिशिएंसी, उर्दू इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट और इंटरव्यू के हवाले से अपडेट्स थी। मज़ीद कोई क्वेश्चन हो तो पूछ सकते हैं कमेंट में।